ये बताइए आप कहाँ से हैं? मैं पश्चिम बंगाल सिलीगुड़ी से। अच्छा अच्छा, वेस्ट बंगाल से हैं, पश्चिम बंगाल से। तो ये आपको स्पॉन्डिलाइटिस ये हुआ था, हाँ। ये आपकी कमर ऐसे मुड़ती चली जा रही थी। हाँ, फॉरवर्ड फॉरवर्ड में बहन। हाँ, जिसमें आप बताएं अपनी बीमारी के साथ। पहले क्या था कि यहाँ पे कमर झुक गया था और चलने में थोड़ा इधर टाइट लगता था, इधर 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 और इधर भी थोड़ा झगड़ा लगता था। लाइक 10-15 मिनट चलते ही इधर लगता था कुछ नशा पकड़ने वाला है और थोड़ा लगता था कुछ खिंचाव जैसा लग रहा है। तो अभी लगभग 3 दिन ट्रीटमेंट कर लिए हैं, तो अभी बहुत इंप्रूवमेंट है। इधर इधर बहुत छोड़ दिया है, इधर भी थोड़ा थोड़ा सा मूवमेंट हो पा रहा है और सांस में भी बहुत अच्छा आ रहा है और गर्दन वर्दन होने में भी ईजी हो रहा है। और इधर इधर भी पेन अभी थोड़ा कम है कंपेयर टू और ये हैंड मूवमेंट भी अभी बहुत इजी हो गया और ये neck, ऐसा लग रहा है फ्री है। नेक भी थोड़ा फ्री हो रहा है। फिर वो ऊपर नीचे करने में भी फ्री हुआ है। ऊपर नीचे अच्छा लग रहा है कुछ आपको? ठीक है। हाँ, इम्प्रूवमेंट और बहुत हो गया। घुटनों में दर्द तो नहीं है? अभी घुटनों में खत्म हो गया। बहुत इजी हो गया। पहले बैठ नहीं पाते थे। हाँ, और चलने में भी थोड़ा सा इजी करे करने देना। जी जी आप जी ये कह रहे हैं आपके बेटे हैं, जी बेटे। तो आप क्या खुश हैं? आपने भी देखा होगा कि कंडीशन कैसी थी, ना, मैं कैसे खुश हूँ। लेके आई 3 दिन में, जी, जी। कैसी कंडीशन हुई, तो कैसा लगा आपको? आप बताएं। ठीक लग रहा है। ठीक लगा जी। है? ऐसा तो नहीं है कि पैसा बर्बाद जाता है? ना और ऐसा नहीं। देखिए मैंने डर की वजह से, अब लड़का बोल रहा है ठीक हो रहा है तो हमको तो मैंने डर की वजह से इसीलिए आपसे 5 करोड़ रुपए जमा कराए थे पहले। मैंने जी, हो सकता है जी, जी। मेरी ट्रीटमेंट से इन्हें आराम ना मिले, जी जी पता है। इसलिए मैंने पहले उसमें पैसे नहीं जमा कराए थे। अच्छा, ठीक है। मैंने कि अगर मुझे ऐसा लगेगा ये ठीक हो जाएंगे तो मैं जी, पैसे जी। लूंगा, जी, और अगर ऐसा लगेगा ये ठीक नहीं हो पाएंगे तो नहीं। तो मैं नहीं लूंगा। जी, तो पता है। मैं उसी हिसाब से लेता हूँ जी। कि पता चला कि आपके सारा पैसा ले लिया और इन्हें कोई आराम नहीं लगा। हाँ, तो वो हाँ, तो बात सही तो आज दुख तो होता है ना। अच्छा ये बताइए, जैसे मतलब क्या नाम है, जैसे आपने ये वीडियो कब देखी? आपको कैसे पता चला कि मैं यहाँ दिखा सकता हूँ या ठीक हो सकता लाइक हूँ? अराउंड 8-9 महीने हो गए थे और मैंने देखा कि स्पॉन्डिलाइटिस के बहुत पेशेंट है और नशा दबा बहुत पेशेंट आए जो रिलीफ होके गए हैं। तो मैंने सोचा कि अब इतना तो ट्रीटमेंट करा रहे हैं, अब थोड़ा सा अपना इंडिया में ही है, थोड़ा सा जाके करा लेते हैं। सामने एक दिन का रास्ता है, तो चल के एक बार ट्राई कर लेते हैं। कुछ ट्राई करने में क्या होगा। जी, अच्छा जगह जगह दिखा रहे थे आप? हाँ, जगह जगह दिखाया मैंने। नेपाल में दिखाया, सिलीगुड़ी में दिखाया, बहुत थेरेपी एक्यूपंक्चर बहुत किया। उसमें क्या था, मालिश खाली सब थोड़ा सा किया। रिलीफ किया और फिर मालिश वालिश भी करवाया, लेकिन उतना इम्प्रूवमेंट उतना अभी जितना आ रहा है उतना खास नहीं था। खास नहीं हुआ। और लेकिन अभी जस्ट 3 डेज में अभी अलॉट बेटर लग रहा है। कोई भी आपका सीने का दर्द नहीं बंद कर पाया? हाँ हाँ, और अभी सांस क्या है पूरा ले पा रहा हूँ। खांसते समय खांसने भी नहीं सकता अब तो था। खांसने खांसते वगैरह में खांस के पूरा देखो। दबा के खा। अब अभी कुछ पहले- ऐसा पहले जो करते- पहले ना पूरा अकड़ के कर लेना पड़ता था, क्योंकि बहुत पूरा हौले से लेते हो हाँ स्लोली तो नाक बंद करके डॉक्टर लगता है, क्योंकि अगर प्रेशर लगता है तो पूरा जैसा गाड़ी में जर्किंग होता है ना, तो उस प्रकार से पूरा पेन होता था। अभी वैसे नहीं है। अभी सांस भी पूरा ले पा रहा हूँ ऊपर तक। नहीं तो पहले पहले बताइए, जैसे 9 महीने से आप वीडियो देख रहे थे हमारी, हाँ डॉक्टर। तो इतना पहले क्यों नहीं यकीन करा आपने कि पहले जल्दी जाना तो मार्च को चाहिए? देखी थी। हैं? मार्च लाइक को उस मार्च टाइम में थोड़ा जी। ट्रीटमेंट में था। अच्छा मार्च को देखी, उसके बाद में इसका ट्रीटमेंट सब करवाया देखी थी था मैं। डॉक्टर, तो अच्छा ट्रीटमेंट चल रहा था हाँ आपका? उस टाइम ट्रीटमेंट चल रहा था, मेडिसिन चल रहा था। फिर वहाँ से मैंने वही सोचा वहाँ पे नहीं हुआ तो यहाँ पे तो वही कहानी है। तो आप हमारे इलाज से खुश हैं, क्योंकि हाँ, आपकी खुश है, बड़ी बहुत कंडीशन- बड़ी improvement कंडीशन आ आपकी टिपिकल थी, हाँ। तो आप खुश हैं। हाँ। और अपने जैसे भी है, इन्हें जैसे भी अगर ये तकिया लगा कर लेट सकते हैं, ऐसी कोशिश करना जैसे भी है। कमर के पीछे। हाँ। ऐसे